गर्मी से बेहाल किसान बर्फ को एक बड़ी चक्की में पीसता है और उसे इकट्ठा करके जूस में मिलाकर पी जाता है। लेकिन किसान को अब भी गर्मी से बिल्कुल राहत नहीं मिलती है। फिर किसान का कबूतर बर्फ बनाने वाली गैस का सिलेंडर लाता है और सारे आसमान में छिड़क देता है और फिर बर्फ की बारिश होने लगती है। फिर किसान मजे से बर्फ को खाता है, लेकिन कबूतर रोने लगता है। अभी तक आपने हमारे इस YouTube चैनल को लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया